दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम फ्लोट स्विच की वायरिंग किस तरीके से कर सकते हैं वाटर पंप के साथ, वो भी सिंगल फेज सप्लाई को इस्तेमाल करते हुए मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर के जरिए से। मैं आप लोगों को इस वीडियो में मुकम्मल कनेक्शन करके दिखाने वाला हूं मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर के जरिए से। आप लोगों ने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके।